हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज के गेड्स में आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। मेरे पास है गैलेक्सी नोट 9। चलिए मैं आज इसका अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। चलिए देखते हैं इसके फीचर और क्या क्या इसमें खूबियाँ हैं। गैलेक्सी नोट 9 जिसको हाईलाइट किया गया है, तो जो मेन फीचर दिया गया है वो इसका खासियत है पेन। ये येलो कलर का पेन। चलिए मैं पहले इसका स्पेसिफिकेशन बता दे रहा हूँ। ये दो वेरिएंट में आता है। 128 GB एक आता है 6 GB रैम के साथ, और दूसरा आता है 512 GB 8 GB रैम के साथ। सुपर एमोलेड इसमें डिस्प्ले दिया गया है। 12 और 12 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है, और सेल्फी कैमरा दिया गया है 8 मेगापिक्सल का। आईरिस स्कैनर है, एस पेन रिमोट कंट्रोल के साथ आता है। ये हमारे पास जो वेरिएंट है वो 128 GB वाला है। स्टोरेज स्पीकर दिया गया है 1 kg ट्यून किया हुआ। ईयरफोन ट्यून बाई 1 kg किया हुआ है, और 4000 mAh की बैटरी है इसमें। वायरलेस चार्जिंग, फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। IP68 वाटर रेजिस्टेंट ये प्रूफ्ड है। चलिए इसको अब खोलते हैं। हाँ, इसकी कीमत रखी गई है 67,900 रुपीज़। 67,000 लगभग 70,000 रुपये इसकी कीमत है। चलिए खोलते हैं। ये रहा सैमसंग गैलेक्सी। ये रहा हमारा फ़ोन। चलिए इसको पहले साइड में रखते हैं। फ़ोन को पहले साइड में रखते हैं, देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या कंटेंट दिया गया। यह है हमारा सिम इजेक्टर टूल, और इसके अंदर कुछ स्टार्ट मेनू गाइड दिए गए हैं। और ये रहा सिलिकॉन का केस। ये काफ़ी अच्छा है, फ्लेक्सिबल भी है, फ़ोन को बचाने में काम आएगा ये। और अंदर देखते हैं क्या है। ये रहा हमारा चार्जर जो फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। ये रहा USB टाइप सी पोर्ट। और देखते हैं क्या है। ये रहा हमारे एस पेन के कुछ टिप्स। ये USB डेटा केबल है, और कुछ दिए हैं ईयरबड्स। और ये रहा हमारा हेडफोन, एक ही ट्यून किया हुआ हेडफोन। तो बाकी कुछ नहीं। चलिए अब फ़ोन को देखते हैं। फ़ोन को ऑन करते हैं और देखते हैं स्पेसिफिकेशन इसके। हमारा फ़ोन बूट हो रहा है। चलिए मैं इसका ऊपर भी दे देता हूँ आप लोग को। ऊपर में दिया गया सिम इजेक्टर, ऊपर में दिया गया सिम ट्रे। इसका फ्रंट कैमरा 12 और 12 मेगापिक्सल का। फिंगरप्रिंट कैमरा के नीचे दिया गया है। जैसा कि आपने देखा होगा पिछला नोट 8 में कैमरा के बगल में दिया गया था, काफ़ी प्रॉब्लम होता था कस्टमर को। और नीचे में दिया गया है टाइप सी पोर्ट चार्जिंग के लिए। माइक दिया गया हुआ है। ये रहा हमारा एस पेन जो काफ़ी यूनिक है, पीला रंग का है। हमारा जो नोट 9 है वो ब्लू कलर वेरिएंट में है। और ये रहा स्पीकर, और ये रहा माइक। और इसे रहा पावर ऑन ऑफ बटन। ये रहा वॉल्यूम ब्रेकर बटन, और ये रहा बिक्सबी बटन। डिजाइन काफ़ी स्लिम है, अच्छी है, सिल्क है। नोट 8 से काफ़ी अच्छा लग रहा है। फ़ोन हमारा अनलॉक हो गया, बूट हो गया है। ये देखते हैं इससे कुछ। फ़ोन को पहले से यूज कर रखा है। चलिए देखते हैं कुछ सेटिंग्स। ये रहा एंड्रॉयड 8.1 के साथ आता है ये। और इसको देखा जाए, हाँ इसमें ऑडियो का इंस्टॉलेशन है, एंड्रॉयड ऑडियो है।
तो ये रहा आज का अनबॉक्सिंग। तो आज की वीडियो यहाँ पे ख़त्म होती है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आने वाले समय में हर एक वीडियो आपको मिलती रहे। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। वंदे मातरम।